दादी के हाथों का स्वाद बनाएगा आपकी शाम को और लाजवाब। जब बनाएंगे आप उनके हाथों की मेथी मुठिया तो सब बोलेंगे वाह लाजवाब। राधे राधे सभी को। आज हम अपनी डायरी से आप लोग को लेके आए मेथी मुठिया, जिसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। उसके लिए आपने एक बाउल में फ्रेश मेथी ले लेनी है। उसके अंदर हम सारे स्पाइसेस ऐड करेंगे जो कि मेंशन है, आप देख सकते हैं। उसके अंदर हमने वेजिटेबल ऑयल, लहसुन, अदरक व हरी मिर्च का पेस्ट, उसके अंदर हमने तिल, लेमन जूस, चावल का आटा, बेसन, गेहूं का आटा, सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अपने हाथों से थोड़े से पानी के साथ गूंद लेना है। उसके बाद हम उसको मेथी मुठिया की शेप देंगे। जैसे ही मुठिया रेडी हो जाएगी हमने उसको गरम गरम तेल में डीप फ्राई कर लेना है दोनों तरफ से, तब वो गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। उसको निकाल लेंगे और ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। अपनी फ्रेंड एंड फैमिली के संग एंजॉय करें, अच्छे से सर्व करें चटनी के साथ और मुझे बताएं आप लोगों को कैसा लगा। आपकी चाय का बिल्कुल मस्त स्नैक रेडी है। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।